हेलो। हाँ पेपर बन गए हैं। कल वो कह रहे हैं कि ओपीडी में तो आपको जाना ही पड़ेगा एक दिन के लिए दिखाने के लिए। उस दिन वो डेट दे देंगे, देन आप फिर करवा लेना। रेलवे भाई मैक्स के ना जो मार्केटिंग होता है, मैक्स मार्केटिंग हो जाए तो रेलवे का भी देखता है। उससे बात हुई थी मेरी। हाँ तो उसने बताया ये बात मेरे को। हाँ वो बात कर लेंगे कल जाने। कल देखता हूँ मैं, कल अगर जो जा पाऊँ मैं। वरना फिर आज कल तो किसी भी टाइम जा सकते हैं। अभी तो मैं अक्षरधाम पर हूँ, अक्षरधाम पहुँचने वाला हूँ कुछ देर में। हाँ ठीक है ठीक है। हाँ वो तो करनी है, वो तो बात। हाँ बात करके जानी है। हाँ बायोप्सी होनी है। हाँ डॉक्टर ने वो जो उसके लिए ना वो ये कह रहा भैया मैं दवाई नहीं दे सकता। हाँ नहीं वहाँ मैक्स, वहाँ जो मैक्स है ना, ये साकेत वाला मैक्स है, यहाँ मेरी बात हुई है। वो कह रहे हैं बायोप्सी तो हो जाएगी। हाँ फिर आपको पेशेंट को लेके आना पड़ेगा, वही ओपीडी वगैरह में टेस्ट करेंगे। वही टेस्ट दोनों हो रखे हैं उनके, बस वही है टेस्ट दिखाने पड़ेंगे कि टेस्ट हो रखे हैं। और फिर वो बुलाएंगे, ये भी डेट ही देंगे बायोप्सी की। हाँ एक बार ले जाके डेट लेके आनी पड़ेगी उनसे। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। साकेत तक तो जाती है मेट्रो। वो दिक्कत मेट्रो में ये थी कि आज मैं गया हूँ ना, तो वहाँ इतनी भीड़ थी कि मेट्रो की लाइन में भीड़ थी। अंदर तो घुसने की बात की बहुत दूर हो जाती। हाँ कल नहीं, मैं तो ऑफिस टाइम पे गया था ना मैं। हाँ तो 11 बजे के आसपास तो जहाँ तक है खाली हो जाएगी ये। हाँ ऑफिस टाइम पे तो वहाँ जगह ही नहीं थी मेट्रो में बिल्कुल भी। मैं यहाँ पे शहीद स्थल पे गया था और मुझे वो हाँ ठीक है अंकल, कल निकलते हैं। हाँ हाँ करवानी तो है क्योंकि वो भी अभी। हाँ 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 ये ज़रूरी होगा अंकल। वो भी अभिषेक जी मेरे को यही कह रहा था, कह रहा है बेटा इनकी बायोप्सी ज़रूरी है, मैं दवाई नहीं दे सकता और कोई। हाँ हाँ ये हाँ यही। पर हाँ रेलवे उसने भी, मैंने पेपर पे लिखवा दिया इफ़ रिक्वायर्ड, अब वो तभी एडमिट करेंगे, अदरवाइज वो एडमिट नहीं कर सकते, वो भी 1 डे के लिए।
No comment.
Beep, beep.